हेलो फ्रेंड, मेरा नाम फैज़ान मलिक। आप देख रहे हैं फैज़ू की टिप्स। एक बार फिर से आप सभी के लिए एक ऐसा अमेजिंग प्रोडक्ट लेकर आया हूँ भाई, जिससे अगर आपके घर में पड़े हुए चाहे कोई भी किसी भी टाइप का भाई लोहा हो, अगर उस पर जंग आ गई है। उसके अलावा फ्रेंड, आप लोगों ने देखा होगा कि जो लॉक होते हैं ना हमारे घर में, ताले जिसको बोलते हैं, तो भाई वो ज़्यादातर आपने देखा होगा वो फंसते हैं, मतलब पुराने हो जाते हैं, उनमें जंग की वजह से वो फंसते हैं भाई। उसमें आप लोग भाई काफ़ी ज़्यादा कोशिश करते हो कि वो कैसे करके फ्री हो जाएं। तो वो सारी चीज़ें भाई आज का जो अपना प्रोडक्ट है ना, वो सारी चीज़ों का सॉल्यूशन करने के लिए भाई काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बताया जा रहा है फ्रेंड, ठीक है। और आप लोगों ने उसके वायरल एड्स ज़रूर देखे होंगे भाई। और आज का अपना प्रोडक्ट होने वाला है WD-40 की तरफ से आने वाला जो रस्ट क्लीनर आता है फ्रेंड। इससे पहले भाई मैं एक रस्ट क्लीनर की वीडियो बना चुका हूँ जो कि हीरो की तरफ से था फ्रेंड, लेकिन आज मैंने WD-40 को मंगवाया है फ्रेंड, ठीक है। तो चलिए भाई उसको यहाँ लेकर आते हैं, करते हैं उसकी अनबॉक्सिंग और फिर उसका आपको दिखाएंगे भाई रिजल्ट। आ गया फ्रेंड, ऑनलाइन पैकिंग आई है जैसा आप लोग समझ सकते हो भाई। और इसको बाहर निकालते हैं तो भाई इस टाइप का कुछ देखने के लिए मिलता है WD-40 रस्ट क्लीनर फ्रेंड। आपने इसकी वीडियोस देखी होंगी, चाहे वायरल एड्स की बात कर लो या आप लोगों ने बहुत सारे लोगों के इसके रिव्यूज़ भी देखे होंगे फ्रेंड। लेकिन आज की इस वीडियो में आप लोगों को भाई क्लियरिटी पता चलने वाली है कि क्या ये सच में परचेस करने लायक है या नहीं है। जैसा कि आप लोग जानते हो भाई कि मैं आपको दिखाता हूँ रियलिटी, कोई भी चीज़ फेक नहीं करता हूं, जैसा आप लोग जानते हो। और सारे यूट्यूबर्स ये आपके साथ धोखा करते होंगे, हम नहीं करते हैं फ्रेंड। हम इसको कुछ लोहे के पार्ट्स पर अप्लाई करके देखेंगे और देखेंगे कितना बेहतर ये रिजल्ट देने वाला है भाई, उनकी रस्ट को भाई रिमूव करेगा या नहीं फ्रेंड, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहा हो चैनल करो सब्सक्राइब, बेल आइकन को क्लिक करके रखो जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड इसका करके देख लेते हैं भाई रिव्यू और बताएंगे भाई आपको क्या ये परचेस करना है या नहीं। फ्रेंड यहाँ आप लोग देख सकते हो इस पाइप पर कितनी ज़्यादा रस्ट है फ्रेंड, ठीक है। इसको मैं WD-40 को यहाँ पर अप्लाई करूँगा और उसके बाद कुछ देर के लिए भाई छोड़ेंगे, उसके बाद देखेंगे इसका रिजल्ट कैसा मिलता है भाई, ठीक है। चलिए फ्रेंड, पूरे पाइप पर अप्लाई हो चुका है। अब कुछ मिनटों के लिए इसको छोड़ना है भाई, फिर देखते हैं इसका भाई रिजल्ट कैसा मिलेगा। तो फ्रेंड यहाँ पर एक 100 है जिस पे आप लोग देख सको काफ़ी ज़्यादा जंक है फ्रेंड, इस पर भी अप्लाई कर देते हैं भाई और देखेंगे इसका भी रिजल्ट। चलिए भाई यहाँ पर पूरी 100 पर अप्लाई कर दिया, उसके बाद कुछ मिनटों का वेट करेंगे, उसके बाद इसका रिजल्ट देखेंगे भाई। तो फ्रेंड यहाँ देख सकते हो भाई आफ्टर 5 मिनट का रिजल्ट। और ये जो मतलब जंग की जो फुड़ियाँ टाइप की हो जाती है ना, वो बिल्कुल गायब हो चुकी फ्रेंड। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देखोगे, हमने यहाँ अप्लाई नहीं किया था, ये है भाई V4 और यहाँ है आफ्टर का रिजल्ट भाई। तो काफ़ी बढ़िया इसका रिजल्ट देखने के लिए मिला भाई WD-40 का। उसके अलावा फ्रेंड एक और हमने अप्लाई किया था, तो यहाँ देखो भाई हमने इस साइड में इसको अप्लाई किया था। आप लोग देख सकते हो भाई अंदर जो इसकी टीन का कलर है ना, वो दिखना स्टार्ट हो गया भाई। और बैक साइड में हमने इसको अप्लाई नहीं किया था, यहाँ से आप लोग देख सकते हो जंक। और यहाँ देखो भाई रिजल्ट इसका अप्लाई करने के बाद का भाई, तो काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन इसका रिजल्ट लगा है। आपको 5 to 10 मिनट के लिए इसको अप्लाई करके रख देना है और बाकी उसके बाद आप खुद भी भाई रिजल्ट इसका देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा शानदार मिलता है भाई। तो फ्रेंड अभी आप लोगों ने देखा ये WD-40 रस्ट क्लीनर का रिव्यू, कैसा लगा आप लोगों को? आप लोग कमेंट बॉक्स कमेंट कर बताना। मैं अगर आपको अपना पर्सनल फीडबैक दूं भाई, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा बेहतर लगा है भाई ये। इसने जो है मैंने आपको दिखाया ना, जो 2 पार्ट्स में मैंने अप्लाई करके दिखाया भाई, उसकी जितनी भी रस्ट थी ना, इतनी ईजिली गायब कर दी भाई। जबकि वो बहुत पुराना लोहा था जिस पे काफ़ी लंबे समय से भाई उस पर रस्ट जम के इकट्ठा हो गई थी भाई, तो उसको काफ़ी ईजिली इसने भाई आराम से हटा दिया। उसके अलावा फ्रेंड इसमें आप लोगों को मतलब आपके अगर कोई नट बोल्ट फंसे हुए हैं उनको भी खोल देता है भाई ये। आप किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हो, काफ़ी ज़बरदस्त आपको इसका रिजल्ट मिलने वाला है फ्रेंड, ठीक है। मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप लोग इसको ज़रूर परचेज कर लो, आप लोगों के ज़रूरत में आने वाली चीज़ है फ्रेंड ये, ठीक है। बात कर लेते हैं भाई इसके प्राइस की। इसको मैंने ऑनलाइन परचेस किया था, इसका प्राइस मुझे मिला था सिर्फ 240 रुपये। अगर आप इसको ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अदरवाइज आपको मेरी वीडियो के बॉटम में टेक प्रोडक्ट का ऑप्शन देखने मिलता होगा, वहां से क्लिक करके भी इसको परचेस कर सकते हो। तो आज वीडियो ये खत्म करते हैं, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल करो सब्सक्राइब। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।